सर्दी हो, खांसी हो, जुकाम हो या बुखार हो, एक ही बार में इसको लगाते ही आपकी सर्दी, जुकाम, बुखार की शिकायत पूरी तरह से दूर हो जाएगी। ये 100% इफ़ेक्टिव आजमाया हुआ नुस्खा है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसको लगाने से चाहे छोटा बच्चा हो या बड़ा हो या बूढ़ा हो, हर किसी पे आप अप्लाई कर सकते हैं, हर किसी को 100% रिज़ल्ट मिलेगा। ये जो तेल बनने जा रहा है इतना इफ़ेक्टिव होता है कि आपको इसको सिर्फ एक बार ही अप्लाई करना है। एक रात में आप जैसे बताएंगे उससे करेंगे तो रातों रात आपकी ये सारी समस्या दूर हो जाएगी। चलिए बताती हूँ। इससे पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को दबा कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे नई वीडियो को आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन मिल जाए कि कोई नई वीडियो आई है। ये जो चीज़ है इसको हम बोलते हैं कैरम सीड, जिसे हम अजवाइन के नाम से जानते हैं। हिंदी में से हम अजवाइन कहते हैं। ये हमारे पेट की डाइजेशन को बूस्ट करता है, साथ साथ कॉन्स्टिपेशन की समस्या को भी दूर करता है। ये किस तरह से इसका हम तेल बनाएं कि ये सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी ऐसी समस्या आप चुटकियों में दूर कर लें। तो देखिए, इसके लिए यूज़ करना आपको सरसों का तेल, जिसे मस्टर्ड ऑयल के नाम से जानते हैं। सरसों के तेल में आपको 1 चम्मच डाल देना है अजवाइन। इस तरह से अजवाइन डाल के आप इस तेल को अच्छे से उबालेंगे, यानी इसको पकाएंगे जब तक अजवाइन पूरी तरह से इस तेल में पक नहीं जाता। जब अजवाइन का कलर पूरी तरह चेंज हो जाएगा, ब्राउन कलर का हो जाएगा, तब आप इसको बंद कर देंगे गैस स्टोव को। ये देखिए, हम इसको डाल दें, आप देख रहे हैं कितने अच्छे से इसमें पक रहा है। तो बस अजवाइन को जब पका देते हैं तो पूरा अजवाइन का अर्क इस तेल के अंदर आ जाता है और ये जो तेल बनता है बहुत ही बढ़िया मेडिकेटेड तेल बन के तैयार हो जाता है। सर्दी, जुकाम, बुखार के लिए आप जो भी एंटीबायोटिक जो भी बाहर की दवा लेते हैं, अगर आप इसे एक बार यूज़ करना स्टार्ट करेंगे तो इसकी कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप देखेंगे इसका इतना बढ़िया असर है कि आप इसको, कोई छोटा बच्चा है उसको भी आप लगा सकते हैं। अगर छोटे बच्चों को अक्सर इस विंटर सीजन में सर्दी, जुकाम, बुखार ऐसी शिकायत हो जाती है, आप इसे लगाएंगे, देखेंगे रातों रात आप सुबह के टाइम तक ही बच्चा पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। कोई बड़ा है, बुजुर्ग है या फिर कोई भी है, उसको भी सर्दी, जुकाम की अगर शिकायत इस तरह से बुखार आता है, खांसी आती है, तो आप देखेंगे रात में एक बार आपको इस तेल को लगाते ही, और जैसे हम आपको आगे बताएंगे कुछ प्रिकॉशंस को करेंगे, तो आप देखेंगे पूरी तरह से शिकायत आपकी ख़त्म हो जाएगी। सर्दी, जुकाम जो 1 हफ्ते 10 दिन चलता है ना, 1 दिन में ही आप पूरी तरह से ठीक कर लेंगे। तो देखिए किस तरह से पक गया है पूरा, आप देख रहे हैं अजवाइन का कलर चेंज हो गया है। तो ये जो अजवाइन का पूरा अर्क है इस तेल में आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे और जब ये तेल हल्का सा गुनगुना रहेगा तब इसे यूज़ करना है। यानी जब भी आपको लगाना है तो तेल हल्का गुनगुना ही इसको लगाना है। हम चलिए बताते हैं कि इसे हम कैसे तैयार करेंगे। तो देखिए, अब ये तेल हमारा का ये नॉर्मल हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको छान लेंगे, क्योंकि अजवाइन के साथ ही लगाएंगे तो ये करता है, दरबरा होता है। तो इसको आप छान लीजिए। तो ये देखिए अभी गुनगुना है, इसलिए किसी भी लोहे के स्ट्रेनर से छानिएगा। ये देखिए अब ये तेल हमारा बन के तैयार हो गया। इसे किसी भी एयरटाइट कंटेनर में आप शीशी बॉटल में इसको स्टोर करके रखिए, और जब भी लगाना हो तो सबसे पहले पैर का जो तालू होता है उसमें आप अच्छे से लगाइए। इसे कम से कम 5 से 7 मिनट हल्के हल्के हाथों से इसे मसाज करिए जब तक तेल पूरी तरह से स्किन में एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। ये पूरे पैर के तालुओं में लगाइए, हाथ के तालुओं में लगाइए और पीठ में और सीने पे। इस तरह से अगर आप लगा के उसके बाद कोई चीज़ से उड़ा के अगर सुला देते हैं, छोटा बच्चा है, बड़ा है, तो आप देखेंगे एक रात में ही सर्दी, जुकाम, बुखार ऐसे शिकायत पूरी तरह ख़त्म हो जाएगी। देखिए हम लगा रहे हैं। उसके बाद आपको करना क्या है, एक सॉक्स ले लीजिए और सॉक्स पूरी तरह से पैर में अच्छे से पहना दीजिए। सॉक्स पहनाना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होता है, ये जो तेल होता है पूरी तरह से पैर के थ्रू, तालू के थ्रू ये हमारी पूरी बॉडी में जाता है। इसका पूरा इफ़ेक्ट हमारी बॉडी को मिलता है और ये हमारे शरीर में जो सर्दी, जुकाम ये हो जाता है, ये पूरी तरह से इसे खींच लेता है। एक रात में आप इसका असर देखेंगे, बहुत इफ़ेक्टिव चीज़ है। इससे होने वाले सर में दर्द, जुकाम की वजह से जो सर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगा और पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव सा चीज़ है और पुराने ज़माने से आजमाया जा रहा है। छोटा बच्चा भी सर्दी, जुकाम में बहुत ज़्यादा परेशान और रोता रहता है, आप उसके लिए भी इस तरह से आप ये रेमेडी यूज़ करिए। उसके तालू में, हाथों के तालू में, सीने में, पीठ पे इस तरह से लगा दीजिए और अच्छे से उड़ा के सुलाइए। फिर देखिए कितना खुश हो जाता है बच्चा। ये छोटे बच्चों में भी आजमाया गया है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसे हल्का गुनगुना करके ही हल्के हल्के हाथों से लगाएंगे और फिर देखिए इसका इफ़ेक्ट आपको कैसे मिलता है। तो आशा है आपको आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लोगों के साथ शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको इसकी ज़रूरत है, उनकी भी आप हेल्प करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं।
इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।